मोटर गया, मोटर चुई चुई करके आवाज आ गया। मत मत कहाँ ले जा रहा है यार? कौवा लेके भाग देगा लोग। कामरान को मर कर गया। कामरान गया लेने। क्या क्या लेने? रिमोट। कौवा मर ये भी उड़ रहा है छोटका।
आज देख अरे साला चश्मा उड़ा दिया। वो पलाश चश्मा उड़ाया। कितना ऊपर ले जाएगा रे। कौन उड़ा है? वही तो है, तू वही है ना? वही है। चील कमा बहन करे। इतना लुक ले जाओ। और देखो लक्ष्मण का। अरे किसको देखे? कौआ लोगों को भी देखना होगा। तुम बोल रहे हो, हम किसको ले? रिकॉर्डिंग में 3-3 गो उड़ रहा है। उधर घूमने गया, वो आ रहा है। फिर घुमाएगा फिर उड़ाएगा साला। तो क्या हुआ? ऊपर देखिए कितना ऊपर ले गया। इससे सामान में ध्यान देना होगा। खाली बोलो मत, ध्यान भी दो। दिखिए नहीं रहा है इसमें तो। पैंतरा देखे, पैंतरा देख, गिरा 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 गिरा। वो चला गिरा। मन ललचा गया। अरे केक दे ही नहीं रहा, ये लोग केक छीन लिए। क्या है? ला रहा है। केक वहाँ से उठा लिया। कौन लोग? रखा हुआ था, ले लिया। क्या टिकट देती है? हम लोग केक दे दिए हैं, हम लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। मैं सारा घुसा चुका हूँ। हाँ?
कितना ज़्यादा लेंगे भाई?